Hello student, today we will study determiners. It means how many kinds of determiners are there? Kitne tarah ke determiners hote hain? So we will study this one today. So please take out your notebook, pencil or pen with you. Okay, so there are 6 kinds of determiners. What are they? They are, first one is demonstrative, articles, distributives, possessive, quantifiers and interrogative. So all these are 6 kinds of determiners. So in take out your notebook first. Chali, I will explain this one. किसको कैसे करना है और क्या करना है, पढ़ना है ना आप लोगों को. सो आई एम हियर टू एक्सप्लेन यू. सो लेट मी राइट डाउन. सो काइंड्स ऑफ डिटरमाइनर्स, नॉट माइनस, ओके, माइनर्स, माइनर्स, ओके. सो देयर आर so kinds of determiners, that is articles, okay, articles, demonstratives, demonstratives. Number 3 is distributives, distributives. Number 4 is quantifiers and number 5 is interrogative and number 6 is possessive. So number first, article, I have explained before. So tell me, articles कौन कौन से हैं? Articles a, an, the, isn't it? This is the article, ये article है, very good. Now demonstratives, इसमें क्या क्या आता है? This, okay. After that, that. After that, these. Okay. And after that, last one, those. So, demonstratives, these, that, these and those. And in distributives, what will be? It will be either, neither, okay, each, every. These are what? Distributives. Okay, now quantifiers. Quantifiers means quantity. Okay, so some, any, much, many and several and several. Okay, now interrogative. Interrogative word, question, huh? So what, which, whose, all these are what? Interrogative. Now last one is possessives. In this, my, our, your, his, her. These are what? These are the 6 determiners. Now I will explain how we have to use this one. कैसे हम इसका use करेंगे? Okay? So let us see. So deter. Okay. Now see, deter minus article. In article, what will be the example? So here I have asked you about articles a and the. So how we have to use this one, okay? So I, cat,
एन, से आई एम यूजिंग एन, हाँ, एन व्हाट, इट इज आर्टिकल, एप्पल, इट इज आर्टिकल, सो एन एप्पल एंड अ पियर इन द बास्केट, ओके, वेयर ऑन द टेबल, सो हियर इज आर्टिकल, हियर इज ऑल्सो आर्टिकल, हियर इज ऑल्सो आर्टिकल एंड हियर इज ऑल्सो आर्टिकल, सो वी आर यूजिंग सो मेनी आर्टिकल्स हियर टू मेक अ सेंटेंस. I kept an apple and a pear in the basket on the table. So, यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, कई तरह सभी आर्टिकल्स हमने यूज़ किया है ना, तो एक सेंटेंस हम बनाने के लिए कई आर्टिकल्स को हम यूज़ कर सकते हैं, ठीक है. अब आते हैं हम डेमोन्स्ट्रेटिव्स पे. तो इसमें हम क्या क्या ले रहे हैं बेटा, दिस, दैट, दिस एंड दोज. तो हम इससे सेंटेंस अब हम बनाते हैं, कैसे होगा, दिस रूम वाज पेंटेड रिसेंटली, अभी अभी जल्दी में, फिलहाल यह क्या हुआ, यह रूम पेंट हुआ, दिस रूम, यह रूम, ठीक, क्या हुआ है, पेंटेड रिसेंटली, जल्द ही यह रूम क्या हुआ है, पेंट हुआ है, ठीक है. अब आते हैं हम पॉजिटिव, इसका एग्जाम्पल बताते हैं कि क्या होगा, इसमें आएगा माय, ठीक है, पॉजिटिव में क्या है, माय, आवर, योर, हिज, हर यूज करना है, तो माय, ठीक, माय ग्रैंडफादर और ग्रैंड पेरेंट्स लिव इन वाराणसी, वाराणसी, माय ग्रैंड पेरेंट्स लिव इन वाराणसी, मेरे ग्रैंड पेरेंट्स कहाँ रहते हैं, वह वाराणसी में रहते हैं, ठीक. अब आते हैं डिस्ट्रीब्यूटिव्स में, इसे हम कैसे करेंगे, इसमें हम कैसे करते हैं, हमने बताया आइदर, नाइदर, ईच, एवरी यूज करना है, सो आई एम गिविंग वन एग्जाम्पल, ईच गर्ल, ओके, ईच गर्ल इन माय क्लास इज फॉन ऑफ What? Reading. जितनी भी हमारे क्लास में लड़कियां हैं वह क्या है, पढ़ना पसंद करती हैं, ठीक. हमारे क्लास में जितनी भी लड़कियां हैं वह क्या कर रही हैं, पढ़ना पसंद कर रही हैं. This is the example. Now here is quantifiers. अब हम quantifiers का बता रहे हैं आपको, ठीक. अब ये quantifiers क्या है, इसमें हम क्या करते हैं, many, हाँ, सम, जिसमें क्वांटिटी बताया जाए उसे बोला जाएगा क्वांटिफायर्स, ठीक. सो इसमें हम क्या करेंगे, मेनी कार्स आर पार्क्ड हियर, आप कुछ भी लिख सकते हैं, Many cars are parked here. I love sweets so much. Otherwise, I have eaten lots of what? Sweets. ये क्या है? यह सब आप counting lots में नहीं. आप ये सब जहाँ counting की बात आएगी, वहाँ पे हम quantifiers के sentence होगा. It means many is what quantifier. ठीक? अब इसमें कौन सा है? Distributives में. इसमें है Each. और possessive में my, है ना, and demonstrative में क्या है, this, okay, so
ये हो गया आपका कि हमें कैसे सेंटेंस बनाना है. लास्ट वन इज इंट्रोगेटिव, इन दैट वी हैव टू आस्क द क्वेश्चन. हम इसमें क्वेश्चन यूज करेंगे, जस्ट लाइक व्हिच फैन हैज टू बी रिपेयर्ड. सो हियर विल बी रिपेयर्ड. ओके ओके स्टूडेंट, आई थिंक यू हैव अंडरस्टूड नाउ. आप लोगों के सभी के समझ में आ गया होगा यह काइंड्स ऑफ डिटरमाइनर्स. सो प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब दिस चैनल एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग मी. सी यू द नेक्स्ट वीडियो.